तो देख सकते हैं गाइस, ये है डिजिटल तराजू। और देखिए ये भी ओपन किया हुआ है और इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है। तो ये एक ट्रांसफार्मर है और दोस्तों ये एक छोटा सर्किट है और ये थोड़ा बड़ा है। और ये जो है एसी को कन्वर्ट करके डीसी में ये बदलता है। समझ लीजिए दोस्तों, ये चार्जिंग के काम करता है। और ये जो है ये देखिए मापने का काम करता है। ये तराजू का वज़न जो होता है, जो नाप तोल करते हैं, तो उन्हीं को ये दर्शाता है। तो इसी तरह और भी नए नए टेक्निकल संबंधित वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।